الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة بقرة کی آخری آیت آیت نمبر 286 اس سے پہلے کی جو آیت تھی 285 آمن الرسول سے شروع ہوئی تھی اس کی تفسیر ہم نے گزشتہ اتوار میں بیان کی تھی اور اسی سے متعلق آگے اور ذکر چل رہا ہے اسی سے مل کر یہ دونوں آیتیں ایک ساتھ 85 اور 86 285 اور 286 اور یہ دونوں آیتیں جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو عرش کے نیچے عطا فرمائی ہیں دونوں آیتیں معراج میں عرش کے نیچے عطا فرمائی حالانکہ یہ پوری سورہ سورہ بقرہ مدنی ہے مدینہ منورہ میں نازل ہوئی پوری سورہ دھیرے دھیرے ایک ایک آیت جیسے جیسے احکام کی ضرورت تھی ویسے نازل ہوئی یہ دو صورتیں معراج میں عطا دو آیتیں معراج میں عطا ہوئی اور معراج ہجرت سے بھی پہلے مدینہ آنے سے پہلے معراج ہوئی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو آیتیں پہلے ہی عطا فرمائی تھی لیکن اپنے محبوب کے لیے عطا فرمائی تھی تحفے کے طور پر نازل پھر بعد میں بھی ہوئی ہے جیسی ضرورت ہوئی ویسے نازل ہوئی تو ایک ہے احکام کے طور پر یا نازل ہونے کے اعتبار سے بندوں کے اعتبار سے اس کے نزول کا الگ طریقہ ہے اور حضور کے لیے جو نازل ہوتا اس کی ایک الگ شان ہے تو اسی میں سے ایک یہ کہ یہ دو آیتیں معراج میں سرکار کو عرش کے نیچے تحفے میں عطا کی گئی تین چیزیں جو پہلے کبھی عطا یعنی کہ اللہ کے رسول کو معراج میں عطا کی گئی پانچ نمازیں عطا کی گئی اور سورہ بقرہ آیت الکرسی عطا کی گئی اور تیسری یہ چیز سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں اور اس میں بھی یہ سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں اس کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو یہ دو چیزیں یعنی دو آیتیں عطا نہیں فرمائی صرف اپنے محبوب کو عطا فرمائی یہ خاص تحفہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور ایک شان نزول اس کا یہ بیان کیا ایک مرتبہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے جب یہ نازل ہوئی ایک تو معراج میں عطا کی گئی وہ تو پہلی بات ہے جب مدینہ میں نازل ہوئی اس وقت کی کیفیت یہ ہے کہ حضرت جبریل امین بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے سلام کیا عرض کرتے یا رسول اللہ آج آسمان کا وہ دروازہ کھلا ہے جو آج تک کبھی نہیں کھلا آج پہلی بار کھلا ہے کہ تب یہ عرض کر رہے تھے کہ ایک فرشتہ اللہ کے رسول کے گھر کے حجرے کے دروازے پر آیا اجازت چاہیے رسول اللہ اندر آنے کی اجازت دیں سرکار نے اجازت عطا فرمائی حضرت جبریل امین عرض کرتے یا رسول اللہ یہ وہ فرشتہ ہے جو آج تک زمین پر نہیں آیا پہلی مرتبہ آیا ہے تو کہتے ہیں ٹھیک ہے کیوں آیا اس کی وجہ تو کہتے ہیں وہ فرشتہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ میں ان دو آیتوں کی خوشخبری دینے کے لیے آیا ہوں اللہ نے آپ کو یہ دو نور عطا فرمائے ہیں یہ دو نور عطا فرمائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان دو آیتوں کے تعلق سے کہ جس بندے نے سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں رات میں تلاوت کی عشاء کی نماز کے بعد تلاوت کر لی تو اللہ تبارک و تعالیٰ پوری رات شیاطین سے اس کی حفاظت فرماتا ہے دوسری حدیث میں اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے سونے سے پہلے یہ دو آیتیں پڑھ لی اور سو گیا تو اللہ تبارک فجر کی اٹھ کر فجر کی نماز ادا کی تو اللہ پوری رات عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے پوری رات عبادت کا ثواب ایک حدیث مبارکہ صحابہ عرض کرتے یا رسول اللہ حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں کہتے تھے ثابت ابن قیس جو ہیں ان کے گھر میں رات میں چراغ جلتے ہیں ہم نے دیکھے رات میں ان کے گھر میں چراغ جلتے ہیں سرکار نے فرمایا وہ سورہ بقرہ پڑھتا ہوگا پوچھنا وہ سورہ بقرہ پڑھتا ہوگا کہتے ہیں صحابہ گئے اور جا کر اس نے ان سے پوچھا اے ثابت رات میں تمہارے گھر چراغ جلتے ہیں کیا وجہ ہے تم کیا پڑھتے ہو رات میں کہتے ہیں میں سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں پڑھتا ہوں آخر کی دو آیتیں پڑھتا ہوں تو اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں نور داخل فرماتا ہے
तो ये बड़ी यानी अज़ीमुश्शान सूरह बकरा ही बड़ी अज़ीमुश्शान सूरह है कि जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत हो, अल्लाह के रसूल फरमाते 3 दिन तक वो घर शयातीन से महफूज कर दिया जाता है, आफतें बलाएँ टाल दी जाती है सूरह बकरा की बरकत से। और उसमें ये दो आयतों का ये ख़ास अहतमाम है, ये दो आयतें अगर बंदा पढ़ता है तो फिर उसके घर में अब हमें नज़र ना आए अलग बात है, साहबा ने तो देखा है, साहबा इकराम ने देखा, हमें दिखे ना दिखे लेकिन जो देखने वाले हैं वो देखते हैं कि किसका घर जगमग जगमग कर रहा है, हमें नज़र आए ना आए लेकिन देखने वाले देखते हैं, फरिश्ते जो गुजरते होंगे देखते हैं, अरे बड़ा चमक रहा है घर, किसका है, चलो देखें। तो वो तो ज़्यारत के लिए आते होंगे, ज़्यारत के लिए आते होंगे कि भाई किसका घर है जो चमक रहा है रात में, सारी लाइटें बंद है, लेकिन जो बंदा ये दो आयतें पढ़कर सोया तो उसके घर में नूर नूर आता है ना, उसके घर में चिराग जलते हैं। और ये दो आयतें जो है हर हाजत पूरी कर देती हैं, ये दो आयतें बंदा पढ़े अपनी मुसीबत और परेशानी के वक्त, ज़रूरत के वक्त अल्लाह ताला उसकी ज़रूरतों को पूरी फरमा देता है, ये आयतें पढ़कर वो दुआ करे। तो हमें ये हज़रत अली तो फरमाते हैं वो बंदा बड़ा बेवकूफ़ है जो रात में ये दो आयतें ना पढ़ता हो, वो बंदा बेवकूफ़ है, हज़रत अली फरमाते हैं कि जो दो या ये दो आयतें ना पढ़ता हूँ, अल्लाह ने एक यानी अर्श का ख़जाना अता फरमाया है, ये अर्श का ख़जाना, ये दो आयतें अर्श का ख़जाना, तो सरकार फरमाते हैं ये अर्श का ख़जाना है जो अल्लाह ने उम्मत मुस्तफ़ा को अता फरमाया, इससे पहले किसी उम्मत को अता नहीं फरमाया। यहाँ यानी कि पहले एक जो आयत थी 285 उसकी तफसीर तो हो गई, ये आयत नंबर 286 है जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा का मुकल्लफ नहीं बनाता, किसी भी जान को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देता, तकलीफ़ देने का मतलब है कि उसके ज़िम्मे नहीं होता, उसके सर पर डाला नहीं जाता, है ना, तकलीफ़ का मतलब वो तकलीफ़ नहीं कि हमें दर्द हो रहा है तो तकलीफ़ हो रही, वो तकलीफ़ नहीं, यहाँ तकलीफ़ से मुराद होता है ज़िम्मे, उसके सर पर डालना कि ये तुझे करना पड़ेगा, ये करना, भाई 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी पड़ेगी, आपका दिल हो या ना हो, आप राजी खुशी से पढ़ें चाहे मजबूरी में पढ़ें रो कर पढ़ें जैसे भी पढ़ें, लेकिन पढ़नी पड़ेगी, ये आप पर लाजिम है, तो ये इसकी आपको तकलीफ़ दी गई है। तो तकलीफ़ का माना यह है कि उसके सर डाल देना, उसके ज़िम्मे में डाल देना कि तुझे करना पड़ेगा, ये है तकलीफ़। और इसी वजह से जो बच्चे होते हैं 12 यानी कि लड़के जो है 12 से नीचे के और लड़कियां 9 से नीचे की, उन्हें गैर मुकल्लफ़ कहा जाता है कि वो अभी वो तकलीफ़ वाली नहीं है, अभी उन पर उन्हें मुकल्लफ़ नहीं बनाया गया, यानी उनके ज़िम्मे उनके सर पर अभी कुछ डाला नहीं गया। और फिर जब लड़की 9 से लेकर 12 के बीच में और लड़का 12 से 15 के बीच में जब वो बालिग हो जाता है तो अब उसे मुकल्लफ़ कहा जाता है कि अब ये मुकल्लफ़ हो गया, यानी अब इसके सर पर डाल दिया गया, अब इसके ज़िम्मे में डाला गया, नमाज़ पढ़नी पड़ेगी, रमज़ान आया तो रोज़े रखने पड़ेंगे, अब तक नहीं रखे थे तो कोई गुनाह भी नहीं था, अब तक नमाज नहीं पढ़ी कोई गुनाह नहीं, अगर कुछ किसी का उठाकर चोरी करके खा गया तब भी कोई गुनाह नहीं। हाँ, ये और बात है कि हम उसे तालीमन सिखाते हैं कि बेटा ये गलत बात है, अल्लाह गुनाह देगा सजा, ये तो हम तालीम और तरबियत के लिए हम बोलते हैं और बोलना भी चाहिए, तो इसी तरह बच्चों की तालीम और तरबियत होती, लेकिन अल्लाह ताला उस पर उसे कोई सज़ा नहीं देगा। तो अभी जब तक छोटा है कोई गुनाह नहीं होगा, लेकिन जब वो बालिग हुआ या बालिगा हुई अब वो मुकल्लफ़ यानी उन पर तकलीफ़ डाल दी गई कि अब नमाज़ फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, अगर साहिब माल है तो ज़कात फ़र्ज़ है, मालदार है तो फिर हज भी फ़र्ज़ हो जाएगा, ये सारी चीज़ें, तो ये तकलीफ़ आ गई, अब अगर गुनाह करेगा तो लिख दिया जाएगा, उस पर सज़ा भी होगी, अब सज़ा होगी, है ना, अब अगर किसी को मारा यानी कि बिला वजह मारा तो अब उस पर भी उससे सवाल किया जाएगा, ये भी उसके नामे आमाल में लिख दिया जाएगा। तो अल्लाह ताला फरमाता ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह तबारक व ताला किसी जान को तकलीफ़ नहीं देता, यानी उसके ज़िम्मे और उसके सर पर नहीं डालता मगर उसकी ताकत भर। अब कोई बंदा कह सकता है ना कि भाई हमारे अंदर तो 5 टाइम की नमाज़ पढ़ने की भी ताकत नहीं है, है ना, इसीलिए तो नहीं पढ़ पा रहे हैं कि हमारे अंदर ताकत नहीं है, हम नहीं पढ़ पाते हैं, तो ये तो फिर यानी ताकत से ज़्यादा की बात हुई, नहीं, ताकत से ज़्यादा तब होता कि अल्लाह तबारक व ताला ने 50 वक्त की दे दी होती, हाँ वो 50 वक्त की फ़र्ज़ हुई थी लेकिन अल्लाह ने रखी नहीं, 5 कर दी, और उसमें भी सहूलत ये कि 5 पढ़ो 50 का सवाब ले जाओ, 5 पढ़ो और 50 का सवाब ले जाओ, ये सहूलत रखी। मुसीबतें या मशक्क़त और तकलीफ़ उसे कहते हैं कि बंदा उसकी ताकत न रखे, उसके लिए मुमकिन ही ना हो। मिसाल के तौर पर
एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एक मिसाल दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पर एक दुबला पतला मेरे जैसा आदमी है, अब अगर मुझसे कहा जाए ना कि 10 किलो का वज़न उठा लो, तो ये नहीं कहेंगे कि यार ताकत से ज़्यादा काम दे दिया। भाई 10 किलो तो ठीक है, उठा लेंगे, कोई बात नहीं है। लेकिन अगर मुझसे कहा जाए कि 100 किलो की बोरी उठाओ, तो फिर ये मेरी ताकत से ज़्यादा का काम हुआ। लेकिन जो बॉडी बिल्डर हो, उससे कहा जाए कि 100 किलो का वज़न उठाओ, तो ये उसकी ताकत से बाहर की बात नहीं है, ये उसकी ताकत की बात है, ये उसकी ताकत की। हाँ, लेकिन उसे 1000 किलो उठवाने के लिए कहा जाए, 500 किलो, तो अब वो कहेगा भाई ये मेरे ताकत से बाहर की चीज़ है। तो जो काम वो ना कर सके, उस काम का हुक्म देना, ये ताकत से बाहर की चीज़ है। अल्लाह तबारक व तआला ने कोई हुक्म शरीयत का ऐसा नहीं कि जो बंदे की ताकत से बाहर का हो, ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया जो बंदे की ताकत से बाहर का हो। भाई आप देखें ना, बंदा अगर यानी कि मिसाल के तौर पर सफ़र में है, तो सफ़र में मशक्क़त होती है, तो नमाज में भी शॉर्ट कर दिया, रोज़ा भी यानी कि उसके लिए माफ़ रखा कि अभी सफ़र में मत रख, बाद में कज़ा कर लेना, जब तू घर हो तब रख लेना, तुझे थोड़ी छूट दे दी, छूट दे दी, तो यानी मजबूर नहीं किया। जैसे हुक्म, यहाँ तक कि अगर बंदा मुसीबत में है, जान चली जाएगी और कलमे कुफ्र कहना पड़ा, तो उसकी भी इजाज़त दे दी। अगर जेल में है, सिर्फ सुअर का गोश्त और शराब ही दी जा रही है, उसके अलावा कुछ खाना पीना है ही नहीं, और बंदे को मजबूरन जान बचाने के लिए यानी फाका किया, भूखा रहा, आखिरकार ये कि अब अगर नहीं खाया पिया तो फिर मर जाऊंगा, थोड़ा सा खा लिया, सुअर का गोश्त जो शरीयत में हराम है, अब इसके लिए हलाल है, इसके लिए हलाल किया, अल्लाह ने इजाज़त दी, भाई ठीक है कोई बात नहीं, अपनी जान बचाने लायक खा ले, ये नहीं कि फिर टूट पड़ा बंदा पेट भर के खा रहा है, नहीं, अपनी जान बचाने के लायक खा ले, तुझे थोड़ी छूट दी गई, तो अल्लाह उसकी ताकत से ज़्यादा का बोझ नहीं डालता। हाँ, ये और बात है, कोई अपने ऊपर बोझ डाल ले, अल्लाह ने कोई चीज़ हराम नहीं की और अपने ऊपर हराम कर ले, अल्लाह ने किसी चीज़ को फ़र्ज़ वाजिब नहीं किया, हम अपने ऊपर कर लें, ये हमारी बात है, हमने ये काम किया, अल्लाह ने वो काम नहीं किया। मिसाल के तौर पर एक बंदा खड़ा नहीं हो पाता, तो अल्लाह ने उससे कभी ये हुक्म नहीं दिया कि नहीं खड़ा तो होना ही पड़ेगा नमाज के लिए, नहीं, बैठ कर पढ़ ले, अगर खड़ा नहीं हो सकता बैठ कर पढ़, बैठ कर नहीं पढ़ सकता सो कर पढ़, लेट कर पढ़। यहाँ तक कि अगर वो बंदा ऐसा है कि इशारों से भी यानी सर भी इशारा भी नहीं कर पाता, ऐसी हालत में चला गया, तो फिर नमाज साकित हो जाती, माफ़, अब नहीं पढ़नी, अब जा, छोड़ दिया तुझे, तो ये है, ये माफ़ी है, है ना। हाइजा औरत को हर महीने जो है खून आता है नापाकी का, तो नापाक रहती है, तो उससे नमाज को तो ख़त्म ही कर दे, माफ़ी कर दिया कि भाई इतने, अब हर महीने में 7 दिन की, 5 दिन की, 10 दिन की कज़ा करना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, थोड़ा मुश्किल है, तो चलो हटा दी, माफ़ ही कर दी। लेकिन रोज़ा चूँकि वो डेली आती है इसलिए माफ़ की, रोज़ा सिर्फ साल में एक बार एक महीने में आता है, तो फिर अल्लाह ताला फरमाता है अब इसकी कज़ा कर लेना, इसलिए कि अभी अगर 5 छूटेंगे तो पूरे 11 महीने पड़े कज़ा करने के लिए, तो तेरे लिए आसान है, आसान है। एक बंदा जिसके पास मालो दौलत है, अगर किसी के पास मालो दौलत है कि वो हवाई जहाज़ से हज करने जा सकता है, तो उसके लिए हुक्म है कि वो जाए हवाई जहाज़ से जाए, पानी के ज़रिए हवाई यानी कि पानी के जहाज़ से जा सकता है तो उससे जाए, अगर कोई सवारी पर जा सकता है तो सवारी पर जाए, अगर कोई पैदल जा सकता है, बड़ा ताकतवर है पैदल जा सकता है, साइकिल लेकर जा सकता है, तो वैसा करे। अल्लाह ने मजबूर नहीं किया कि नहीं पैदल ही जाना पड़ेगा, अल्लाह ने हमें मजबूर नहीं किया कि नहीं तुझे तो ऊँट पर ही बैठ कर जाना पड़ेगा, नहीं, तुझे जैसे जाना हो जा, यहाँ तक कि अगर तेरे पास न जोर हो कि पैदल जा सके, न सवारी हो, न रुपया पैसा हो कि उड़कर जा सके या पानी से जा सके, तो फिर तुझ पर हज भी फ़र्ज़ नहीं है, हज भी फ़र्ज़ नहीं, रुपया पैसा नहीं, निसाब नहीं, तो ज़कात फ़र्ज़ नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं चीज़ का हमें मुकल्लफ बनाया, जितनी हमारे अंदर ताकत है, हमारे अंदर जितनी ताकत है उतने का हमें मुकल्लफ बनाया, और जितनी हमारी ताकत से बाहर की चीज़ें हमें उसका मुकल्लफ नहीं बनाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि उनमें ताकत थी, अल्लाह ने उन्हें तहज्जुद का भी मुकल्लफ बनाया, हमारे लिए 5 उनके लिए 6 नमाजें थी, इसलिए कि रब जानता था कि मेरा महबूब जब चाहे तब उठ सकता है, तब उठ सकता है, तो तहज्जुद फ़र्ज़ हो गई। सरकार रोज़ाना बेदार हो जाते हैं तहज्जुद में, कभी ऐसा नहीं हुआ कि सरकार बेदार ना हो, रात में नमाज पढ़ते सोते तहज्जुद के लिए फिर बेदार होते, नमाज अदा करते फिर सो जाते, लेकिन जब फिर दोबारा सोते तो ख़ुद से नहीं उठते जब तक कि मौज़िन आकर न उठाए, फिर नहीं उठते, तहज्जुद के लिए ख़ुद उठते थे लेकिन नमाज फ़जर के लिए ख़ुद से नहीं उठे, हमेशा हत बिलाल ने आकर उठाया है, या रसूलल्लाह नमाज का वक्त हो गया उठो। हाँ, तो ये यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चाहे तब उठ सकते थे, अल्लाह ने उन्हें मुकल्लफ किया कि आप तहज्जुद पढ़ें,
आप पढ़ें। और क्यों पढ़ना है, अल्लाह ने उसकी वजह दे दी कि ये सब तो खैर उम्मती हैं, इनके लिए तो 5 फ़र्ज़ पढ़ लेना ये काफ़ी है, ये काफ़ी है। लेकिन ए महबूब, आपका मकाम व मर्तबा तो बुलंद है ना, आपको तो क़यामत में मकाम महबूद अता किया जाना है, तो आप तहज्जुद भी पढ़िए, आप तहज्जुद भी पढ़ें। तो फिर फतहज्जुद नाफिला तल्लक, ए महबूब तहज्जुद अदा करें, ये नाफिला तल्लक ये एक्स्ट्रा आपके लिए हैं, मोमिनीन के लिए नहीं है, नाफिला तल्लक आपके लिए एक्स्ट्रा हैं, ये ज़्यादा की है आपके लिए। आसा ई यब आसा का रब्बू का मकाम महमूदा, करीब है ना, अल्लाह अन करीब आपको मकाम महमूद अता फरमाने वाला है, जब वो मकाम मिलने वाला है। तो ए महबूब आपकी शान ये है, मोमिनीन पढ़े ना पढ़े आप पढ़िए, तो सरकार पर फर्स्ट। तो अल्लाह ने किसी को भी, किसी जान को, बल्कि जान क्या किसी भी चीज़ को उसकी ताकत से ज़्यादा का मुकल्लफ़ नहीं किया। अब देखें ना, पेड़ ये दरख्त हैं, ये अपनी जगह से चल फिर कर इधर उधर जा नहीं सकते, तो इनको अंदर ही गिज़ा दे दी है, जो भी इनकी गिज़ा वहीं से हासिल, ज़मीन के अंदर से मिल जाती है, सारी गिज़ाएँ मिल जाती है। और जानवर ये यानी कि इधर उधर जा सकते हैं, चल फिर सकते हैं, कमा नहीं सकते लेकिन इधर उधर जा सकते हैं, तो उन्हें कमाने का मुकल्लफ़ नहीं बनाया, उन्हें हलाल हराम का अक्ल नहीं है तो हलाल हराम का भी मुकल्लफ नहीं बनाया, जहाँ से चाहे खा सकते हैं जहाँ चाहे, लेकिन उन्हें चलकर जाना पड़ेगा गिज़ा हासिल करने के लिए। और इंसान के अंदर चलने फिरने की, कमाने की ताकत थी, अक्ल व शऊर भी था, तो इसे कमाने का भी हुक्म मिला और साथ ही साथ हलाल व हराम में इम्तियाज़ का भी हुक्म मिला, कि दोनों देखकर हलाल रिस्क कमा फिर खा और अपने लोगों को खिला। तो जितनी ताकत होती है अल्लाह उतने का मुकल्लफ बनाता है। आगे अल्लाह तबारक व तआला, अब ये जो है मुकल्लफ यानी ताकत से ज़्यादा नहीं बना, तो अब अल्लाह फरमाता है इसका नतीजा क्या होगा, लहा मा कसबत व अलैहा मा कसबत। तो जान के लिए, उस जान के लिए यानी उस इंसान के लिए, उस जो भी है उसके लिए, उस जान के लिए वही है, वही फ़ायदा मंद है जो उसने कमाया, जो नेकी के काम किए वो उसके लिए फ़ायदा मंद है। लहा, हमेशा याद रखें कि लाम जो आता है लहा, हा तो ज़मीर है उसका के माना में, अली हा में भी हा है वो भी उसके माने में, उसका उसका उसकी उसके इसके माना में हा होता है, लेकिन लाम जो है वो नफा के लिए आता है, लिए यानी मेरे हक में, मेरे बेनिफिट में जो होगा वो लाम से आएगा, और जो मेरे अगेंस्ट में होगा, मेरे मुखालिफ, मेरे खिलाफ जो चीज़ होगी वो अला के ज़रिए आएगी, अला के ज़रिए। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि कभी अहादीस में अल्फाज आते हैं कि दआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला फला, दआ दआ माने दुआ करना, दआ माने दुआ करना, तो दआ रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल ने दुआ फरमाई अला फला, कहते हैं अब ये फला के लिए नहीं है, उसके हक में नहीं, उसके खिलाफ दुआ फरमाई है, उसके ख़िलाफ़ दुआ फरमाई, और कभी हक में फरमाई तो फिर दआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली फुलां, फुलां के लिए। तो लाम मनफात का, फ़ायदे का आता है, अला खिलाफ और अगेंस्ट का आता है। तो रब फरमाता लहा मा कसबत, उस जान के लिए वही है जो उसने कमाया, यानी आपने नमाज पढ़ी तो आपको सवाब मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आप नमाज पढ़ें सवाब किसी और को मिले आपको कुछ ना मिले, ऐसा नहीं है। अब सवाल ये पैदा हो सकता है कि हाँ, जैसे कि कुछ लोग ये सोचते या समझते हैं कि भाई हम जो नेकी करते हैं वो हमारे ही लिए हैं, हम अगर इसाले सवाब करें तो वो नहीं हो सकता, इसलिए कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान के लिए वही है जो उसने कोशिश की, दूसरे का उससे फ़ायदा नहीं। तो कहते हैं कि अब अगर मिसाल के तौर पर हम इसाले सवाब करें तो उसको क्यों फ़ायदा मिलेगा, आपने जो नेक काम किया आप ही को उसका फ़ायदा नेकी मिलेगी, दूसरे को उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। कहते हैं यहाँ ये मुराद नहीं है, यहाँ मुराद ये है कि आपने कोई नेक काम किया तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपको न मिले किसी और को मिले, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई आपकी नेकी, नमाज आपने पढ़ी हो कोई आपकी नेकी छीन कर ले जाए, ऐसा नहीं हो सकता, और ऐसा भी नहीं होगा कि आपने नमाज पढ़ी फिर भी अल्लाह ताला आपको क़यामत में उस पर सवाब ना दे, रब फरमाए कि चल निकल मैं सवाब नहीं दूंगा, कहते ऐसा भी नहीं होगा, अल्लाह सवाब नेकी आपने की आपको सवाब ज़रूर दिया जाएगा, ज़रूर मिलेगा, आप उससे महरूम नहीं रखे जाएंगे। हाँ, अब हम ईसाले सवाब करते हैं तो ईसाले सवाब में सिर्फ सवाब जाता है, सवाब जाता है, ज़िम्मे से हटता नहीं है। मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर कोई बंदा है कि जो अपने माँ या अपने बाप या अपने भाई बहनों की तरफ से नमाज़ पढ़े, फजर की नमाज़ खुद की ही पढ़ी फिर कहा कि चलो अब्बा की भी पढ़ लेता हूँ, तो चलो अब्बा की तरफ से दो रकात फजर की पढ़ लूँ, कहते नहीं हो सकता,
नहीं हो सकता, वो बाप ही को पढ़नी पड़ेगी, वो बेटे ही को पढ़नी पड़ेगी, वो माँ को पढ़नी पड़ेगी, वो भाई बहनों को पढ़नी पड़ेगी, आपके पढ़ने से वो अदा नहीं होगी। आप बोहरे को यहाँ देखें, बोहरों का यह रिवाज है कि भाई जो नोट पानी वाले लोग होते हैं ना, हाँ माल पानी वाले, वो क्या करते हैं कि भाई एक बंदा जो है वो जा रहा है नमाज के लिए, तो कहते 100 रुपया, कभी 50 रुपया, जैसा आदमी 50-100 रुपया दे दिया, भाई मेरी भी पढ़ लेना, क्या ठीक है, वो बंदा उसकी भी पढ़ लेता है। कहते हैं ऐसा रब फरमा लहा माँ का सबक, उसने जो किया उसका सवाब उसी को मिलेगा। आपको अगर उसने हिसाब सवाब किया, मिसाल के तौर पर मैंने दुरकात नफल नमाज पढ़ी और फिर मैंने कहा कि या अल्लाह इसका सवाब फना मरहूम को पहुँचे, कहते उसका सवाब उसे पहुँच जाएगा, लेकिन फजर की मैंने नमाज पढ़ी और उसका सवाब मैंने अपने वालिद की रूह को बख्शा, सवाब मिलेगा, लेकिन उनके जिम्मे से फजर नहीं हटेगी, जो उन्होंने छोड़ी वो फजर नहीं जाएगी, हाँ वो फजर नहीं हटेगी, उसका तो मुआखजा होगा। तो जो तुमने कमाया तुमसे कोई छीन नहीं सकता, तुमसे उसे कोई हटा नहीं सकता, वो तुमको मिलेगा। वो अलैहा मक्तसबत, और उस जान पर उसके ऊपर यानी कि उसके खिलाफ वही है जो उसने कमाया। अगर आपने गुनाह किया, गुनाह आप करें और सज़ा किसी और को मिले, गुनाह बेटा करें और सज़ा बाप को मिले, कहते ऐसा भी नहीं होगा। जिसने गुनाह किया उसी को उसकी सज़ा भी मिलेगी, उसे उसकी सज़ा दी जाएगी। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है फ़ला तज़िरु वाज़िरतुम विज़्र उख़रा, कोई जान किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगी, कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। यानी मैं गुनाह करूँ ये तो चलो खैर अलग बात है, लेकिन एक मिसाल मैं दे दूँ, मिसाल के तौर पर कि आपने यानी आपका एक कमरा है ना, और आपने वो कमरा इसलिए बनाया कि जो भी यानी आए मुसाफिर आए तो वो वहाँ आराम कर सकता है, मिसाल के तौर पर इसलिए आपने एक कमरा बना दिया। अब उस कमरे में मुसाफिर आते हैं और रहते हैं, यानी आते हैं और अपना क़याम करते हैं और जो भी दो यानी कि ठहर कर फिर अपनी ट्रेन पकड़नी है, ट्रेन पकड़ लिया, जाना है, चले गए, ठीक है। अब कोई ऐसा बंदा है कि जो आकर वहाँ गुनाह का काम कर गया, गुनाह का काम कर गया, तो अब आपको उस पर अजाब मिले कि तूने कमरा बनाया था इसलिए तुझे भी गुनाह मिलेगा, कहते ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं। इसी तरह से आपकी लाइट जल रही है, आपकी लाइट जल रही है और उस रोशनी में आप यानी अच्छे काम करते हैं और आपने तो अच्छे काम के लिए रोशनी जलाई हुई है, लेकिन कोई उस रोशनी में गुनाह का काम कर जाए तो आपकी उस लाइट जलाने पर आपको गुनाह नहीं मिलेगा, तो वो जिसने किया उसी को गुनाह मिलेगा। बात समझ में आई? तो ये यानी कि रब फरमाता है वाली हमक तसबत, उसने जो गुनाह किया वो उसी के लिए है, कोई और उसकी सज़ा भुगतने वाला नहीं है। और ऐसा भी नहीं होगा, यानी ऐसा एक चीज़ मैं और बताऊं कि अहादीस में आता है कि अगर किसी ने कोई गुनाह का काम शुरू किया तो जब तक वो काम होता रहेगा, सारे गुनाह करने वालों को तो गुनाह मिलेगा ही, लेकिन उन सब का वबाल गुनाह इस पर भी होगा जिसने स्टार्ट किया था, जिसने शुरू किया था। मिसाल के तौर पर काबिल, हत आदम की औलाद में काबिल, जिसने सबसे पहले हत हाबिल को कत्ल किया, तो कत्ल स्टार्ट हुआ काबिल से। अब क़यामत तक जितने लोग कत्ल करते रहेंगे, नाहक कत्ल करते रहेंगे, सबको गुनाह तो मिले, वो तो कातिल तो गुनहगार होगा ही, लेकिन उनकी उनका गुनाह और उनका वबाल काबिल को भी मिलेगा, यानी काबिल का भी उसमें हिस्सा, हर कत्ल में काबिल का हिस्सा है। इसी तरह कोई भी गुनाह स्टार्ट किया, जिसने सबसे पहले डीजे शुरू किया होगा या फिल्में शुरू की होगी, वो कयामत तक ये फिल्में चलती रहेगी, उसे अजाब यानी सज़ा उसके गुनाह उसे मिलता रहेगा, यानी हिस्सा है उसका गुनाह में, है ना। लेकिन यहाँ मतलब ये है कि आप गुनाह करें और आपको गुनाह ना मिलकर जिसने स्टार्ट किया था उसी को मिले, कहते ऐसा नहीं होगा, आपको तो मिलना ही है। तो जिसने जो काम किया उसे उसका अज्र मिलेगा, उसका बदला मिलेगा। अच्छा, यहाँ दो बातें, एक है कसबत, जब फ़ायदे की बात आई ना, नेकी कमाने की बात, तो कसबत फरमाया, और गुनाह करने की बात आई तो इकतसबत फरमाया। दोनों है तो कसब, लेकिन एक कसबत है, एक तसबत है, कसबत एक तसबत, दोनों अलग है, डिफरेंट है, है ना। तो ये दोनों डिफरेंट इसलिए लाया गया कि कसबत इसमें दो चीज़ें हैं, खुद अपनी मर्जी से किया या गलती से किया, यानी अपनी मर्जी से किया, जानबूझकर किया या गलती से या भूल से हुआ, नेकी का काम उस पर भी आपको सवाब मिलेगा, उस पर भी आपको सवाब मिलेगा। अभी आप कहेंगे भाई गलती से नेकी कैसे होती है, भूल से, है ना। वो ऐसे मिसाल के तौर पर आपने एक आम का दरख्त उगाया अपनी बाड़ी में, आम लगाए या चीकू लगाए, जो भी आपकी बाड़ी है, आप किसी को इजाज़त नहीं, आप तो कारोबार करते हैं ना, तो आप थोड़ी किसी को इजाज़त देंगे कि वो आए उतार कर चोरी करके ले जाए, आप इजाज़त नहीं देते। लेकिन कोई बंदा आया और चुरा कर ले गया, चुरा कर ले गया यानी तोड़ कर ले गया, बच्चे अक्सर जाते हैं पत्थर मार मार कर तोड़ के ले जाते हैं, या कोई और आदमी आया उसने सारे फल चुरा लिए आपके, तो कहते हैं कि
इसमें तो आपका इसने यानी इस काम में तो आपका कोई हाथ नहीं था, चोर तो चोरी करके गया, आपका कोई हाथ नहीं, लेकिन अल्लाह इस पर सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जिसने दरख्त उगाया तो उससे अगर किसी बंदे ने साया हासिल किया तब भी दरख्त लगाने वाले को सवाब मिलेगा, किसी ने उसकी लकड़ी इस्तेमाल की तब भी मिलेगा, उसके फल खाए तब भी सवाब मिलेगा, कोई चोरी करके ले गया तब भी सवाब मिलेगा, तब भी सवाब यानी फल चुरा गया सवाब आपको मिलेगा, वो जाए तो यानी यहाँ आपके हाथ में कुछ नहीं है फिर भी सवाब मिल रहा है, फिर भी सवाब मिल रहा है। इसी तरह आपका यानी कि मकान है उसकी यानी छज्जा निकला हुआ है उसका यानी उसका साया आता है धूप में, और कोई बंदा जो है मुसाफिर था वो आकर यानी बड़ी धूप थी तो आकर आपके साये में आराम कर रहा है, तो आपको तो पता ही नहीं है कि मेरे छज्जे को कोई इस्तेमाल कर रहा है, अल्लाह आपको इसका सवाब अता फरमाएगा, आपको सवाब अता फरमाए, तो यानी आपके इरादे के बगैर भी आपको सवाब मिल जाता है, इसीलिए कसबत फरमाया कि आपका इरादा हो ना हो अगर अच्छा काम आपके ज़रिए से हुआ है आपको सवाब मिल जाएगा, आपको नेकी मिलेगी, लेकिन बुराई का काम गुनाह का काम जब तक उसमें इरादा ना हो कहते तब तक उसका गुनाह आपको नहीं मिलेगा, जानबूझकर बिल इरादा करने का आपने यानी कि ना किया हो तब तक आपको उस पर अजाब या आपको गुनाह नहीं मिलेगा। मिसाल के तौर पर एक बंदा है कि जिसने यानी कि गुनाह का जैसे रोज़ा, बंदे ने रोज़ा रखा, अब रोज़ा रखा और गलती से खा लिया रोज़ा नहीं टूटता, गलती से खा लिया रोज़ा नहीं टूटता, इसी तरह से अगर बंदे से यानी मिसाल के तौर पर मारने गया किसी जानवर को, लग गया किसी इंसान को और इंसान मर गया, कहते हैं आप पर कत्ल का गुनाह नहीं होगा, ये कत्ल ख़ता है। हाँ ये और बात है कि कत्ल ख़ता में भी आपको दियत देनी पड़ेगी, दियत देनी पड़ेगी, यानी इस्लामी हुकूमत हो, अगर इस्लामी हुकूमत हो तो उस सूरत में दो चीज़ें हैं, अगर जानबूझकर कत्ल करो तो बदले में आपको भी कत्ल कर दिया जाए, या फिर उसके घर वाले राज़ी हो जाएं कि ठीक है कुछ माल दे तो हम माफ़ कर देंगे, या ऐसे ही माफ़ कर दे बगैर माल लिए, फिदिया लिए माफ़ कर दे, तीन चीज़ हो सकती है जानबूझकर कत्ल किया तब। दूसरी सूरत है कत्ल ख़ता, इसमें बदले में कत्ल नहीं किया जाता, आपसे गलती से कोई आदमी मर गया तो आपको उसके बदले में कत्ल नहीं किया जाएगा, सिर्फ दो चीज़ें हैं, या तो आप माल देकर यानी घर वालों को माल दे दें या फिर वो घर वाले माफ़ कर दें कि ठीक है जाओ मैंने माफ़ किया। तो ये हैं, अब यानी गलती से आपसे कोई गुनाह हो गया आपको उस पर कोई गुनाह नहीं मिलेगा, गलती से हुआ आपसे एक इंसान मर गया है, आप मारने गए जानवर को, लग गया इंसान को, वो मर गया, आपको उस पर गुनाह नहीं मिलेगा। तो ऐसा कोई भी काम कि जिससे आपने इरादा नहीं किया गुनाह का तो आपको उस पर गुनाह नहीं मिलेगा। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जो उसने यानी कि नेकी के काम किए उसका उसे फ़ायदा होगा, जो उसने गुनाह के काम किए चाहे वो जानबूझकर किए हो तो फिर उसे उस पर अज़ाब मिलेगा। रब्बना ला तुआखिदना, अब यानी ये चीज़ें फरमाई अल्लाह ने दो चीज़ें, अब उसके बाद रब फरमाता है कि अब है ना अपने रब की बारगाह में थोड़ी दुआएँ कर लो। अल्लाह ने कितनी सहूलतें अता फरमाई है कि जितनी ताकत है उतना हुक्म दिया। दूसरा ये कि जो आप यानी आप जानबूझकर नेकी करें या भूल से हो जाए सब पर सवाब मिलता है, लेकिन गलती से जो गुनाह हो जाए उस पर आपको गुनाह नहीं मिलेगा, जानबूझकर करो तभी मिलेगा, इतना फजल व करम है अल्लाह का आप पर। तो अब रब से थोड़ी दुआ करो और उस दुआ में तरीका सिखाया जा रहा है, रब फरमाता कैसे दुआ करनी है, रब फरमाता रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना औ अख्ताना, ऐ हमारे रब तू हमारा मुआखज़ा मत फरमाना, हमारी पकड़ मत फरमाना अगर हम भूल जाएं या हमसे ख़ता हो जाए, अगर हम भूल जाएं या हमसे ख़ता हो जाए, मुआखज़ा अब कहाँ कहाँ मत फरमाना, ला तो आखिज़ना या ला तो हमारा मुआखज़ा। एक तो बात ये समझ में आई कि रब्बना से शुरुआत आयत की हुई, मतलब ये कि जब भी दुआएं करें तो रब्बना कहना चाहिए, रब्बना आतिना रब्बना अल्लाहुम्मा रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, तो हर जगह रब्बना से दुआ करे, अल्लाह तबारक व तआला को बंदे का इस तरह पुकारना बड़ा पसंद है, बड़ा पसंद है। तो रब्बना ए हमारे रब, ए हमारे रब, ए हमारे पालनहार, ये उर्दू का यानी कि लफ्ज़ ए हमारे पालनहार, हमारे पालने वाले है ना। अब क्या दुआ है, ला तो आखिज़ना, हमारा मुआखज़ा मत फरमा, कब मत फरमा, दुनिया में भी मत फरमा कि हमें जलील व रुस्वा फरमाए, और मरने से पहले हमारा ईमान चला जाए ये मुआखज़ा मत फरमाना, माफ़ कर देना, ये मुआखज़ा कि हमारा ईमान चला जाए किसी गुनाह की वजह से, ये मुआखज़ा मत फरमाना। कब्र में जाएँ मुआखज़ा मत फरमाना कि हमारे हमें वहाँ सख्त अजाब में मुब्तला कर दिया जाए, अजाब यानी कब्र की सख्तियों से हमारी हिफाजत फरमा, हमें वहाँ भी हमारी पकड़ और गिरफ्त मत फरमाना, हमारा मुआखज़ा, मुआखज़ा माने गिरफ्त पकड़ करना, तो वहाँ भी मत फरमा। और
क़यामत में जब हिसाब किताब हो तो वहाँ भी हमारा मुआवजा मत फरमाना, हमें लोग यानी अहले महशर के सामने सारी उम्मतों के सामने जलील और रुसवा मत फरमाना, हमारी गिरफ्त और पकड़ मत फरमाना, और हमें जहन्नम से भी बचाना, वहाँ भी हमारी पकड़ यानी जहन्नम में डालकर हमारी गिरफ्त और पकड़ मत फरमाना। तो ये मुआवजे न फरमा। कब? इन नसीना, हम नेकी के काम करते हैं, गुनाहों से बचने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी अगर हम भूल जाएँ, अब अख्ताना या हमसे ख़ता हो जाए। अब भूल और ख़ता दोनों क्या हैं? भूल तो जैसे रोज़े का मैंने आपको बताया कि हमने गलती से खा लिया, रोज़ा याद ही नहीं था, भूल गए थे और खा लिया, तो रोज़े में कोई असर नहीं आया, कोई असर नहीं, यह है निस्यान, भूलना। और एक है ख़ता। ख़ता क्या है? कि हमको याद है कि हम रोज़े से हैं, हम वज़ू कर रहे थे और कुल्ली करने गए और पानी उतर गया, ये गलती से हुआ, ये है ख़ता। तो अगर हम भूल जाएं या हमसे ख़ता हो जाए, नेकी का काम करना भूल जाएं या हम जो है गुनाह गलती से कर बैठें, और वैसे अक्सर यानी हम यूं मान कर चलें कि हमसे जितने भी गुनाह होते हैं ना, ए अल्लाह, हम ये जब आयत पढ़ें ना, ये दुआ करें तो दिल में ये रखें, ए अल्लाह, हमसे जितने भी गुनाह होते हैं सब निस्यान और ख़ता ही से होते हैं, अल्लाह हम तो यानी जानबूझ कर नहीं करते, हमसे हो जाते हैं, हाँ, नफ्स की शामत की वजह से, शैतान के बहकावे की वजह से और अपने नफ्स की शामत की वजह से हम भूल जाते हैं, तेरी पकड़ को भूल जाते हैं और गुनाह करते हैं। जब भी बंदा गुनाह कर रहा होता है ना, तब रब की पकड़ उसे याद नहीं रहती है, भूल जाता है, रब की पकड़ भूल जाता है। अगर उसे उस वक्त रब की पकड़ याद आ जाए तो फिर तो बच जाएगा, फिर तो बच जाएगा। और कैसा बचेगा? अल्लाह उसे डायरेक्ट जन्नत अता फरमाएगा, डायरेक्ट जन्नत अता फरमा। इस ऐसे तो बहुत से वाकयात हैं कि बंदा जो गुनाह करने जा रहा था, वो हदीस मुबारक में तीन लोगों की बात है, बस इस पर मैं बात ख़त्म करता हूँ, आधी आयत बाकी है, इंशाल्लाह आइंदा इतवार में हम तफसीर करेंगे। वो हदीस आपने सुनी, वैसे बहुत से वाकयात अभी मेरे जहन में आ रहे हैं, लेकिन मैं एक हदीस की तरफ इशारा करूँ कि वो तीन लोग गार में बंद हो गए थे, तीन लोग सफ़र कर रहे थे, जंगल में गए, रात हुई तो कहा कि चलो इस गार में हम थोड़ा रात में आराम कर लेते हैं, सुबह सफ़र करेंगे, जंगल में जानवर वगैरह होते हैं। अल्लाह के रसूल अपने सहाबा को ये वाकया बयान कर रहे हैं अगली उम्मत का, कि अगली उम्मत के तीन लोग सफ़र कर रहे थे और जंगल में एक गार में रात में ठहरे। अब जब वो वहाँ सोए तो अचानक पहाड़ से जो है ना चट्टान गिरी, लुढ़कती हुई आई और जो गार का मुँह था उसी पर आकर बंद हो गई। अब ये पैक हो गए, अब ये खुले उठे, अब देख रहे हैं कि यार चट्टान आ गई, रास्ता बंद हो गया, अब क्या करें, निकलने की कोई सूरत नहीं। ऐसा भी नहीं कि कोई आता जाता होगा और हमें बचा लेगा, ऐसा भी नहीं है, जंगल है, पहाड़ है और गार में बंद हो गए। अब तो यकीन हो गया कि अब हमारी तीनों की ये कब्र बन गई, समझो ये तीनों की कब्र हो गई, कब्र का एहसास आ गया, मौत का ख्याल आ गया। तो अब उन्होंने कहा कि एक ही रास्ता के रब से दुआ करें, अल्लाह से दुआ करें और किसी ऐसे अमल के ज़रिए दुआ करें, किसी ऐसी नेकी और अमल के जो हमने सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए किया हो, किसी और की यानी कि कोई उसमें दिखावा ना हो, कोई कुछ किसी फ़ायदे के लिए ना किया हो, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए किया हो, ऐसा कोई हम अमल पेश करें रब की बारगाह में और दुआ करें। तो उन्होंने जब दुआ की ना रब की बारगाह में, अल्लाह की बारगाह में उन्होंने दुआ की थी, तो उसमें एक बंदा जो दुआ करता है वो क्या दुआ करता है, या अल्लाह, यानी दुआ कर रहा है, एक बंदा दुआ कर रहा है, या अल्लाह तू जानता है मेरी जो चचाजाद या खालाजाद बहन थी, है ना, वो लड़की चाचा की लड़की थी या खाला की लड़की थी, उसके यानी कि बड़ी गरीबी में थी, फ़क्र फाका में थी, वो मेरे पास आई थी रुपया पैसा लेने, कर्ज़ लेने के लिए, तो मैंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि अगर तू मेरा यानी कि फ़ायदा कर देती हो, मेरी ख्वाहिश पूरी करती हो तो मैं कर्ज़ा दूंगा, मैं तुझे पैसा दूंगा, वरना तो नहीं। और वो बेचारी इतनी मजबूर थी कि वो तैयार हो गई, लेकिन जब मैं उसके करीब होने लगा तब उसने आखिरी जो जुमला का उसने कहा था कि ए अल्लाह के बंदे, अगर तू अल्लाह का बंदा है तो अल्लाह से डर। कहते तो उसने जैसे ही कहा मैं दूर हट गया और अल्लाह मैंने सिर्फ तेरी रजा के लिए उसको छोड़ दिया था, बगैर कुछ उससे लिए मैंने उसे कर्जा दे दिया था, ए अल्लाह अगर वो मेरा अमल सिर्फ और सिर्फ तेरी रजा के लिए था तो चट्टान हटा दे। कहते चट्टान धीरे से थोड़ी सी हट गई, थोड़ी सी हट गई, पता ही चला कि ये अमल उसका सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए था और उसे याद आया ना, उसने छोड़ दिया, छोड़ दिया। इसी तरह एक यानी जो एक दूसरी बात है कि वो एक नौजवान था, ये भी मैंने तफसीर में पहले बयान किया हुआ है, नौजवान था, कपड़े की दुकान पर काम करता था और कुछ लड़कियाँ, एक शहजादी थी, अमीर यानी मालदार औरत लड़की थी, उसके साथ उसकी सहेलियाँ थी, वो आई दुकान पर, कई कपड़े निकलवाएँ और फिर कहा कि
तुम्हारे नौकर को, बड़ा खूबसूरत नौजवान था, अब नौजवान था देखें, कहा तुम्हारे नौकर को भेजो हमारे घर, हमको जो पसंद आएंगे हम रखेंगे, बाकी इसके साथ वापस कर देंगे। कहा ठीक है। दुकानदार ने अपने नौकर से कहा कि ले जा, वो ले गया। अब जब अंदर गए यानी घर में ले गया तो उधर से दरवाज़ा पीछे से बंद कर दिया महल का, और फिर उसे दावत दी गई कि हम सबके साथ तू बदकारी कर, बदकारी कर। उसे अपना रब याद था, अल्लाह याद था कि नहीं ये तो गुनाह का काम, मुझे इसके करीब नहीं। हालांकि जवानी में तो बंदा गुनाह कर बैठता है, और फिर यहाँ तो गुनाह की दावत ये नहीं दे रहा बल्कि सामने से दावत आ रही है, तो बंदा और ज़्यादा लालच में आ जाता है। लेकिन बंदे को रब याद था, उसने कहा कि नहीं किसी भी तरह मुझे बचना है, अल्लाह ने इससे हराम फरमाया, मुझे बचना है किसी भी तरह। तो उसने कहा कि ठीक है मैं तैयार हूँ, आपकी मैं जो भी ख्वाहिशें पूरी कर दूँगा, बस मुझे थोड़ा इस्तिंजा के लिए जाना है। वो बताया कि ठीक है वो बैतुल खला वहाँ चले जाओ। वो गया, अब वहाँ जाने के बाद वो जो पाखाना था वो उसने सब उठाया और उठाकर अपने चेहरे और अपने बदन पर लगाया और लगाकर फिर बाहर निकला। अब जब इस हाल में उसे देखा तो वो सब नफरत करने लगी, छी गंदा है भगाओ इसको बाहर निकालो। बाहर निकल गया, अपने घर गया, सब धोया और दुकान पर पहुंचा। अल्लाह ने तब से, उसने अल्लाह की रजा के लिए काम किया ना, हमेशा जब तक वो जिया उसके बदन से हमेशा खुशबू आती रही है, हमेशा खुशबू आती रही, यहाँ तक कि जब उसका इंतकाल हुआ उसे दफन किया गया तो उसकी कब्र से भी खुशबू आती थी। तो जो काम अल्लाह की रजा के लिए किए जाते हैं अल्लाह उस पर हमें बहुत कुछ अता फरमाता। तो हम जब भी कोई गुनाह करते हैं ना हम भूल जाते हैं, तो हम दुआ करें अल्लाह जो हम भूल गए, हमने गुनाह कर लिए भूल से, खतन भूल कर या गलती से, या अल्लाह उसे माफ़ फरमा दे, हमारा मुआवजा न फरमाना। हम ये दुआ करें और ये जहन में रखें। आगे की बात इंशाल्लाह अगली तफसीर में होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।